अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं विलेज जायका। नाजरीन, आज हम आपके लिए एक आजमूदा टोटका लेकर हाजिर हुए हैं जिससे हर तरह की खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, सीने की जकड़न, गले की सोजिश और रेशा सिर्फ 2 दिन के इस्तेमाल से आप इन तमाम बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि हमारे चैनल की तमाम वीडियोस आपको सबसे पहले मौसूल हो सके। जी नाजरीन, अब हम आपको बताते हैं कि इस जोशांदे में कौन कौन से अज़्ज़ा शामिल हैं। इसके लिए हमें चाहिए ताज़ा पुदीना, दालचीनी, लीमू, देसी गुड़, कलौंजी और अदरक। अब हम आते हैं कि किस तरह से हम इस जोशांदे को बनाएंगे। एक साफ़ बर्तन लें, इसमें 2 कप पानी डालें। इस पानी के अंदर ताज़ा पुदीना कम से कम 3 टीस्पून, 2 से 3 अदद दालचीनी के टुकड़े, 1 टीस्पून कलौंजी, 100 ग्राम गुड़, 2 से 3 अदद अदरक के टुकड़े। आप इन तमाम चीज़ों को डालकर पानी को उबलने रख दें। इतना उबालना है कि 2 कप पानी कम रहकर 1 कप रह जाए। पानी के कम होने पर आप बर्तन को चूल्हे से उतार लें। इस जोशांदे को कप में छान लें। लीमू का हाफ स्लाइस निचोड़कर मरीज़ को पेश करें। एक दिन में कम से कम 3 बार 3 जोशांदे दें। इंशाल्लाह अल्लाह के फजल करम से 2 दिन के अंदर ही बीमारियों से निजात मिलेगी। वीडियो देखने का शुक्रिया। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।